कमरे की मध्यम पीली रोशनी में जब विहान जी ने अंदर आकर दरवाजा बंद किया तो कुंडी की उस हल्की सी सनसनाहट ने मेरे दिल की धड़कनों को एक अजीब सी दहशत और बेचैनी से भर दिया। क्योंकि आज हमारी शादी की पहली रात थी, एक ऐसी सुहाग रात जो हम दोनों में से किसी के लिए भी नई नहीं थी। फिर भी हम दोनों के वजूद में एक गहरा सन्नाटा बेइंतहा दर्द छुपा था। मैं भारी लाल जोड़े में सजी बेड पर सिर झुकाए बैठी थी, पर मेरा यह सुहागन जोड़ा किसी जश्न की गवाही नहीं दे रहा था, बल्कि ये तो दो उजड़े हुए परिवारों और टूटे हुए दिलों को जोड़ने की मजबूती का एक बेजुबान समझौता था। विहान जी बहुत ही बोझिल और भारी कदमों से चलकर बेड के करीब आए और मेरे पास आकर बैठ गए। पूरे कमरे में एक ऐसी खामोशी पसर गई, जिसमें सिर्फ हम दोनों के सीने से उठने वाली आहों और तेज होती सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी। मैंने बेहद हिम्मत जुटाकर अपनी कांपती उंगलियों से अपना घूंघट थोड़ा सा पीछे किया, तो मेरी रोती हुई आंखें विहान जी की उन पथराई आंखों से जाकर टकराई, जिसमें अपनी स्वर्गीय पत्नी यानी मेरी सगी मझली बहन रागिनी को खोने का वो अंतहीन चीखता हुआ दर्द साफ झलक रहा था, जिसे देखकर मेरा कलेजा मुंह को आ गया। वही विहान जी भी मेरी सूनी आंखों में देख रहे थे, जहां महज 1 साल पहले अपने पति को एक दर्दनाक कार हादसे में खो देने का अंतहीन मातम और अपने दो मासूम बच्चों के अनाथ होकर बेसहारा हो जाने का खौफ डर साफ तैर रहा था। दो ऐसे बदनसीब इंसान आज एक ही बिस्तर पर आमने सामने बैठे थे, जिनके दिल के टुकड़े टुकड़े हो चुके थे। दोनों तरफ सिर्फ और सिर्फ यादों के जख्म थे। विहान जी की आवाज बेहद धीमी, थरथराई हुई और भारी थी, जैसे उनके गले में आंसुओं का कोई बहुत बड़ा सैलाब फंसा हो। उन्होंने बहुत हौसले से अपना कांपता हुआ हाथ आगे बढ़ाया, अपनी उंगलियों के पोरों से मेरी ठोड़ी को ऊपर उठाया। उनका ये पहला स्पर्श इतना तड़प से भरा था, इतना कोमल आदर से लबरेज था कि मेरी आंखों में रुका हुआ आंसू का बांध पल भर में टूट गया। गर्म आंसुओं की एक लंबी धार टपककर सीधे उनकी हथेलियों पर जा गिरी। अंजलि। विहान जी ने बहुत तड़प कर मेरा नाम पुकारा और अपने अंगूठे के पोरे से मेरे गालों पर बहते हुए आंसुओं को पोंछते हुए बेहद रुआंसे स्वर में कहा, मुझे पता है अंजलि, तुम्हारे इस मासूम दिल पर इस वक्त दुखों का क्या पहाड़ टूट रहा है। तुमने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सहारा खोया है, और मैंने मैंने अपनी रागिनी को, अपनी उस मोहब्बत को खोया है जो इस घर की धड़कन थी। हमारी किस्मत ने हमें जिस बेबस मोड़ पर लाकर खड़ा किया, वहाँ शायद हमारे लिए खुशियों की उम्मीद करना भी एक गुनाह जैसा लगता है। लेकिन मैं इस पवित्र रिश्ते को साक्षी मानकर तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को कभी किसी बात की कमी या तकलीफ होने नहीं दूंगा। कबीर और नियति ने चिंटू के लिए जो फैसला लिया, मैं उसे अपनी आखिरी सांस तक निभाऊंगा। उनकी इस बेपनाह संवेदनशीलता और दर्द से भरी बातों ने मेरे भीतर के सारे सब्र को एक ही पल में बिखेर कर रख दिया। मैं अपनी सिसकियों को रोक नहीं पाया और अपनी दोनों आंखों को मूंदकर अपना भारी सिर सीधे उनके मजबूत सीने पर रख दिया। विहान जी ने भी बिना एक पल गंवाए अपनी दोनों बलशील बाहें मेरे तनहा वजूद के इर्द गिर्द लपेट दी। मुझे इतनी शिद्दत से अपने सीने में भींच लिया, जैसे वो मेरे सारे दुखों को खुद में समेट लेना चाहते हों। उस वक्त हमारी धड़कनें एक दूसरे की बेबसी को महसूस कर रही थी। उनके सीने की तपेश और दिल की धड़कन मेरे भीतर के उस सूनेपन और अकेलेपन की बर्फ को धीरे धीरे पिघाल रही थी, जो पति की मौत के बाद जम चुकी थी। विहान जी ने बहुत ही तड़प और रूहानी अंदाज में मेरे चेहरे को अपने दोनों हाथों के प्याले में लिया और मेरी बंद आंखों की भीगी पलकों पर अपने तपते हुए होंठ रख दिए। वह एक ऐसा चुंबन था जिसमें कोई जिस्मानी वासना नहीं थी, बल्कि दो अकेले बेसहारा हो चुके दुखी दिलों का एक दूसरे के जख्मों को भरने और ताउम्र संभालने का एक मुख और बेहद पावन वादा था। उनके कांपते हुए होंठ जब मेरी बंद पलकों के आंसुओं को चूमते हुए धीरे धीरे नीचे आए, तो वो मेरे थरथराते हुए गुलाबी होंठ पर आकर ठहर गए, और उस गहरे दर्दनाक लेकिन बेइंतहा रोमांटिक लम्हे में हम दोनों अपने अतीत के सारे आंसुओं और दुखों को भूलकर एक दूसरे की सांसों के समंदर में तैरने लगे। विहान जी की उंगलियां जब मेरी पीठ पर सहजे लहंगे की डोरियों को सहलाते हुए मेरे बदन में एक अनजानी सी सिहरन पैदा करने लगी, तो मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि प्यार सिर्फ जिंदगी में पहली बार नहीं होता, बल्कि जब दो भूली भटकी तन्हा रूहें दर्द के खौफनाक समंदर में एक दूसरे का हाथ थामती है, तो वहां से भी एक बेहद खूबसूरत वफादार रूहानी मोहब्बत का जन्म होता है। उस रात हमने अपने गुजरे हुए कल के आंसुओं को ही अपनी गवाह बनाया
और एक दूसरे के जिस्म और रूह के जख्मों पर अपनी बेपनाह चाहत का मोहर लगाया। विहान जी ने मेरे बिखरे हुए वजूद को समेटकर मुझे अपनी अर्धांगिनी का वो मुकम्मल दर्जा और सुहागरात का वो रूहानी एहसास दिया, जिसने मेरे सारे दुखों को एक खूबसूरत सुकून में बदल दिया। वह रात हमारे पुराने दर्दों के ढलने और एक नई बेहद प्यार भरी रूहानी जिंदगी की शुरुआत की रात बन गई। जब अगली सुबह खिड़की के पर्दों को चीरकर धूप की पहली सुनहरी किरण हमारे चेहरे पर पड़ी, तो मैं विहान जी के सीने पर अपना सिर रखे मुस्कुरा रही थी। विहान जी ने मेरे माथे को चूमते हुए कहा, अब हम इस दुनिया में कभी अकेले नहीं हैं। अंजलि, उनकी बाहों के उस महफूज घेरे में लेटे हुए मेरा मन अचानक अतीत के उन धुंधले और दर्दनाक पन्नों में लौट गया और मैं सोचने लगी कैसे विधाता ने हम तीन बहनों की किस्मत को इस एक ही आंगन के धागे से बांध दिया था। मेरी सबसे छोटी बहन नियति, जो कभी इतनी नादान बच्ची थी, आज उसी के त्याग ने मुझे ये नया जीवन और सुहाग दिया था। विहान जी की बाहों में सुकून से अपनी आंखें मूंदते हुए अब मैं आपको अपने इस परिवार की, अपनी दोनों छोटी बहनों और रागनी और नीति की वो पूरी दास्तान सुनाने जा रही हूँ, जिसकी शुरुआत बेहद नफरत जबरदस्ती कबीर के खौफ से हुई थी, पर जिसका अंत विधाता ने इस बेहद खूबसूरत और रोमांटिक मोड़ पर कर दिया। ये कहानी उस दिन शुरू हुई थी जब मेरी छोटी बहन और मझली बहन की शादी एक साथ हुई थी। हम तीन बहनें थी, मैं, अंजलि, मुझसे छोटी रागिनी और हम सबकी लाडली नियति। राजस्थान की उस रूढ़िवादी माटी में जहाँ बड़े बुजुर्गों की बात पत्थर की लकीर होती थी, हमारे भाग्य का फैसला भी बचपन में ही कर दिया गया था। रागिनी का रिश्ता एक संगृत परिवार के बड़े बेटे विहान से तय हुआ था, लेकिन लेन देन और रस्मों की सहूलियत के नाम पर बड़ों ने विहान के छोटे भाई कबीर के साथ हमारे सबसे छोटी और नादान बहन नियति की शादी भी जबरन तय कर दी गई। रागिनी तो उनमें समझदार थी, लेकिन नियति की उम्र बहुत कम थी। अभी मुश्किल से 1 महीना हुआ था जब उसके पीरियड शुरू हुए थे। वह बहुत छोटी और मासूम थी। उस लड़की की शादी मेरी मर्जी के खिलाफ जाकर कबीर के लाख मना करने के बाद भी बड़ों के दबाव में करवा दी गई। कबीर अपनी मर्जी के खिलाफ हुई इस शादी से बेहद नाराज था। वह किसी और को पसंद नहीं करता था, लेकिन नियति का बचपना देखकर वह इस शादी के सख्त खिलाफ था। जब विदाई के बाद दोनों बहनें उस घर में पहुंची, तो आज कबीर और नियति की सुहागरात थी। कबीर के मन में गुस्सा भरा था। वह नीति को डराना चाहता था, ताकि वह घर छोड़कर हमेशा के लिए चली जाए और वह अपने घर वालों पर यह साबित कर सके कि एक ही घर से दो बहनों को लाना उनका कितना गलत फैसला था। लेकिन उसे नहीं पता था कि अपनी कम उम्र दुल्हन को डराना उसे कितना भारी पड़ जाएगा। कबीर कमरे में आया। नियति दुल्हन बनी बेड पर बैठी हुई थी। कबीर ने उसे जय श्री कृष्ण कहा और बेड पर जाकर बैठ गया। वो पहले शादी तो नहीं करना चाहता था, लेकिन उस बारीक जालीदार लहंगे और घूंघट में बैठी नियति को करीब देखकर कबीर के लिए अपने जज्बात पर काबू रख पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। उसने जैसे ही करीब जाकर नियति के नरम मुलायम गुलाबी होठों पर अपनी उंगली फेरनी शुरू की, तो उसकी उंगलियां उगते ही नियति के होंठ कांपने लगे और वह उछलकर एकदम बेड के दूसरी साइड में चली गई। नियति ने झटके से उसका हाथ पीछे किया और कहने लगी, ये क्या बदतमीजी है, ये क्या बेशर्मी है, तुम अपना हाथ पीछे करो। कबीर ने भी सख्ती से बोला, क्यों करूं मैं अपना हाथ पीछे, अब पत्नी बन चुकी हो मेरी, और वैसे भी बहुत शौक था ना तुम्हें मुझसे शादी करने का। स्टेज पर तो बड़ा मुस्कुरा मुस्कुरा कर बैठी हुई थी, अब तुम्हें भी तो पता चले कि शादी के रात पति पत्नी के साथ क्या क्या करता है। आज तो मैं तुम्हें ऐसा मजा चखाऊंगा, होश उड़ जाएंगे। नियति उसकी बातें सुनकर बहुत घबरा गई और कहने लगी, देखो मैं ऐसी बेहुदा बातें सुनना पसंद नहीं करती, मुझे ऐसी बेशर्मी बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए तुम मेरे करीब आने की कोशिश मत करना। वह बेड से खड़ी हो गई और बहुत घबरा रही थी, लेकिन कबीर भी उसे जोर से पकड़कर खड़ा हो गया और बोला, बेशर्मी तो अब शुरू करूंगा मिस नियति, इस बेशर्मी के लिए तुम अच्छे से तैयार रहना। तुम्हें तो पता होगा ना कि शादी की रात और क्या क्या होता है। तो नियति कहने लगी, मुझे भी तुम दूध पीती बच्ची मत समझना, मुझे भी पता है कि शादी के रात पति क्या करता है। कबीर को थोड़ी परेशानी हुई, उसने पूछा, पति ऐसा भी क्या क्या करता है दुल्हन के साथ, जरा मुझे भी तो बताओ। जिस तरह वो बोल रही थी उसे नहीं लगता था नियति को कुछ भी पता होगा। नियति कहने लगी, शादी के रात तो पति अपनी पत्नी को मुंह दिखाई का तोहफा भी देते हैं और फिर एक लंबा लेक्चर भी सुनाते हैं, मेरे मम्मी पापा का बहुत ख्याल रखना, उनकी बहुत सेवा करनी है
और उनका हर हुक्म मानना है वगैरह वगैरह। कबीर ने मन ही मन मुस्कुराते हुए कहा, अरे वाह, तुम्हें तो इतना बड़ा लेक्चर देने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तुम्हें तो सब पता है, कम उम्र में ही बहुत समझदार हो तुम। नियति बोली, हाँ समझदार तो मैं हूँ, और मुझे ये भी पता है कि अपने सास ससुर को अपने काबू में कैसे करना है। कबीर हैरान भरी नजरों से उसकी तरफ देखने लगा, सिर हिलाकर बोला, अच्छा चलो, तुम्हें सब कुछ पता है, लेकिन उसके बाद क्या होता है? नियति मासूमियत से कहने लगी, लाइट बंद हो जाती है और सुबह हो जाती है, बस इतना ही मैंने सीरियलों में देखा है। उसकी बात सुनकर कबीर मन ही मन मुस्कुराया। फिर उसने नियति का हाथ पकड़कर अपने पास खींच लिया और उसके कान में कहा, असल खेल तो शादी के रात लाइट बंद होने के बाद शुरू होता है। वह उसे और ज्यादा डराना चाहता था, इसलिए अपने सख्त हाथों से उसके पूरे जिस्म पर हाथ घुमाने लगा। नियति अपने जिस्म पर कबीर के स्पर्श को महसूस करके बुरी तरह घबरा रही थी, हिचकियों से रोने लगी थी। कबीर ने उसे कहा, तुम अपना कपड़ा चेंज तो करो मेरी छोटी सी जान, फिर तुम्हें सब कुछ बताता हूँ। उसने नियति के गाल पर धीरे से चुटकी काटी, जिसे नियति और डर गई। कबीर ने अलमारी से एक नाइट सूट निकाल कर दिया और कहा, ये पहन लो। वह उस नाइटी को लेकर वॉशरूम में चली गई। जब चेंज करके बाहर आई तो उसका मेकअप धुल चुका था। वह उस बारीक जालीदार नाइटी में और ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसका पूरा बदन उस नाइटी से झलक रहा था। वह अपने खुले बालों की चोटियां बनाने लगी तो कबीर ने कहा, तुम खुले बालों में ही बहुत खूबसूरत लग रही हो, बालों को खुला ही रहने दो। फिर उसने नियति को बाजू से कसकर पकड़ लिया, बेड पर ले आया। उस वक्त कमरे में घुप अंधेरा करते हुए कबीर ने कहा, मिस नियति, अब तुम तैयार हो ना, क्योंकि असल खेल तो अब शुरू होने वाला है। नियति रोने लगी और कहने लगी, नहीं, मुझे बहुत डर लग रहा है। कबीर ने कहा, तुम अभी से ही क्यों इतना डर रही हो? मैंने तो अभी कुछ किया भी नहीं। जब तुम्हारे साथ वो सब कुछ करूंगा, तुम्हारा क्या हाल होगा? तब तो तुम्हारी पूरी दुनिया घूमती हुई नजर आएगी। शादी ब्याह कोई गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं था। बहुत कुछ सहना पड़ता है एक लड़की को। वो उसे भरोसा देने की बजाय शादी के रिश्ते से बहुत ज्यादा डरा देना चाहता था, ताकि वो अपनी शादीशुदा जिंदगी से इतनी डर जाए कि घर ही ना बसा सके। नीति बेहद नर्वस थी, उसके चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई थी। वो कहने लगी, नहीं भाई, मुझे लाइट बंद नहीं करनी, मैं लाइट जलाकर ही सोऊंगी। कबीर ने उसके दोनों हाथ पकड़ लिए और कहा, ऐसे कैसे नियति, यूं तो नहीं होगा। जाने मन, लाइट तो बंद करनी पड़ेगी ना। आखिर तुम्हें लाइट बंद करने के पीछे की कहानी भी तो पता चलनी चाहिए कि क्या होती है शादी के रात लाइट बंद करके। बहुत शौक था ना तुम्हें अच्छे कपड़े, जेवर, मुंह दिखाई और महंगे तोहफे का। ये सब देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन असल हकीकत कुछ और होती है, और वो मैं तुम्हें आज बताऊंगा। कबीर ने बल्ब बंद किया और बड़ी जोर से नियति की कलाई पकड़ी, उसे अपने करीब किया और जैसे ही उसे अपने सीने से लगाया और उसको जोर से भींचा तो नियति बुरी तरह से चिल्ला उठी। वह जल्दी से कबीर से पीछे हटी और भागकर बल्ब ऑन कर दिया। वह रोते हुए कहने लगी, मुझे अपनी दीदी के पास जाना है। वो बेहद घबरा चुकी थी, उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। कबीर का मकसद पूरा हो चुका था, वह उसे डराना ही तो चाहता था। उसने अकड़ कर कहा, चलो चलो, नखरे मत दिखाओ, लेटो यहाँ, वरना तुम्हारे साथ जोर जबरदस्ती भी करूंगा। कबीर ने फिर से उसे बड़ी जोरों से अपने सीने से जकड़ लिया, लेकिन नियति किसी तरह खुद को छुड़ाकर झटके से उठी और कमरे से बाहर भाग गई। उसने बाहर आकर रागनी और विहान भाई के कमरे का दरवाजा बुरी तरह से खटखटाना शुरू कर दिया। कबीर के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी कि बहुत शौक था ना उसके भाई को शादी का, अब उनकी खुदगर्जी का उन्हें मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। रागनी और विहान भाई के कमरे के साथ साथ हमारे सास ससुर के कमरे का दरवाजा भी खुला। सब बाहर आकर खड़े हो गए। नियति बहुत जोर जोर से रोए जा रही थी। रागिनी के सीने से लगकर कहने लगी, दीदी, मुझे आपके साथ ही सोना है, मुझे आपके कमरे में ही सोना है। विहान भाई का मुंह हैरानी से खुला के खुला ही रह गया। रागिनी नियति के इस कदर रोने से बेहद परेशान हो गई। वह पूछने लगी, क्या हुआ तुम्हें नियति? लेकिन नियति ने डर के मारे कुछ भी नहीं बताया। वह भागकर रागिनी के कमरे में बेड पर जाकर बैठ गई। सासू माँ ने कबीर से पूछा, कबीर, इसे क्या हुआ है? शादी के रस्मों पर तो ये बहुत खुश लग रही थी। कबीर ने ताना मारते हुए कहा, बहुत शौक था ना आप लोगों को छोटी उम्र की लड़की से शादी करने का, अब देख लीजिए उसका बचपना। हाथ पकड़ा नहीं कि शोर मचाना शुरू कर दिया। संभालिए अब खुद उसे, ये कहकर कबीर अपने कमरे में आकर बेड पर लेट गया और सुकून की गहरी सांस ली।
इससे पहले कि वह सोता, विहान भाई बड़े गुस्से में तकिया पकड़े कबीर के कमरे में आए। तकिया बेड पर फेंका और बैठ गए। कबीर ने पलटकर देखा तो विहान भाई बोले, हाथ हल्का नहीं रख सकते थे पत्नी पर? कबीर ने कहा, मैंने बस हाथ पकड़ा था भाई, अब क्या हाथ भी ना पकड़ता? मुझे क्या पता था वो तमाशा खड़ा कर देगी। विहान भाई झुझलाकर बोले, मेरी रात काली हो गई तुम्हारी वजह से। कबीर ने कहा, मैंने क्या किया है? मेरी क्या गलती है इसमें? अरे जब 14 साल की लड़की को दुल्हन बनाकर कमरे में भेजोगे तो ये सब कुछ तो होगा ही ना। एक पैसे की अकल नहीं उस लड़की के अंदर। मैं तो शादी बस इसलिए कर रही थी कि मुंह दिखाई में महंगे महंगे तोहफे मिलेंगे, नए नए कपड़े पहनूंगी। इसे थोड़ा बहुत भी नहीं मालूम था शादी क्या होती है। रात आपकी नहीं मेरी भी तो काली हो गई है, इसलिए आप चुपचाप सो जाइए। ये कहकर कबीर ने बल्ब ऑफ कर दिया और सो गया। लेकिन विहान भाई को नींद नहीं आ रही थी। वे करवट पर करवट बदले जा रहे थे। कबीर ने कहा, भाई सुकून से सो जाओ और मुझे भी सोने दो। विहान भाई गुस्से में बोले, मुझे नींद नहीं आ रही, बदतमीज कहीं का। पत्नी को कुछ वक्त ही दे देता तो मेरी रात तो काली ना होती। कबीर ने दिल में कहा कि आपके साथ तो ऐसा ही होना चाहिए। खुद तो शादी की और मेरी भी करवा दी। मैं रोता रहा, कहता रहा कि भाई मेरे लिए माँ से बात करो, मुझे अभी शादी नहीं करनी, लेकिन आपने नहीं सुनी। अब मजा आ रहा है ना, जब पत्नी के बगैर शादी की रात गुजारनी पड़ रही है। ये तो बस शुरुआत है, देखिए तो सही इस नादान लड़की को मैं कितना डराता हूँ। ये रोज आकर आपके कमरे में सोएगी और आप यहाँ मेरे कमरे में। कबीर ने दिल में पक्का इरादा कर लिया था, वो अपने माँ बाप के इस फैसले को पूरी तरह गलत साबित कर देगा। अगली सुबह जब रागिनी और नियति दोनों कमरे से एक साथ बाहर आए तो सासू माँ नाश्ता बनाकर रख चुकी थी। विहान भाई का मूड बहुत खराब था। वह बार बार रागिनी को ही देख रहे थे। रागिनी बेचारी नजरें चुरा रही थी, जैसे कह रही हो इसमें मेरी क्या गलती है। नियति जब भी कबीर को देखती तो कबीर उसे घूरने लगता। नियति जल्दी से घबराकर अपनी नजरें नीचे कर लेती थी। कबीर यही चाहता था कि नियति के दिल में उसका डर इस तरह बैठ जाए, वह कभी उसके करीब ही ना आए, उसके कमरे में कदम रखने की कोशिश भी ना करे। कबीर अपने दिल में बहुत खुश था। अब ये लड़की कभी मेरे कमरे में नहीं आने वाली। पूरा दिन नियति रागिनी के कमरे में ही छिपी रही और विहान पूरा दिन आंगन में जले पैर की बिल्ली की तरह चक्कर पे चक्कर काटते रहे। 2 घड़ी भी उन्हें अपनी पत्नी रागिनी का साथ नसीब नहीं हुआ। कबीर बड़ा खुश था और मजे से अपने कमरे में रहता या दोस्तों के साथ बाहर चला जाता। शादी के 4 दिन के बाद दोनों बहनों का पगफेरा था। जब छठे दिन मेरे ससुराल वाले यानी हमारे माता पिता उन्हें विदा कराकर वापस लाए तो विहान भाई बड़े तैयार होकर बैठे थे। उन्हें देखकर कबीर की हंसी रुक ही नहीं रही थी। सोफे पर नियति कबीर के पास ही बैठी थी तो कबीर ने चुपके से उसका बाजू पकड़ा और जोर से दबाते हुए उसके कान के पास जाकर कहा, अब तो तुम अपने मायके से आ गई हो, लेकिन अब बचकर जाओगी कहाँ? आज क्या करोगी? कब तक बचोगी मुझसे? आना तो तुम्हें मेरे ही करीब है ना? और आज तो तुम वैसे भी बड़ी प्यारी लग रही हो। आज तो मैं सही में तुम्हें कच्चा चबा जाऊंगा। नियति आज बिल्कुल चुपचाप और मासूम सी बैठी हुई थी। उसके पहले दिन वाली चंचलाहट एक ही रात के डर में खत्म हो चुकी थी। वह बार बार कबीर के हाथ से अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। घर पहुंचने पर विहान भाई ने रागिनी को साफ कह दिया था, आज चाहे तुम्हारे कमरे का दरवाजा कोई पीटे या तोड़ दे, तुम दरवाजा नहीं खोलोगी। इस वजह से रागिनी आंगन में नियति को समझा रही थी, देखो इस तरह से नहीं करते। लेकिन नियति रागिनी के दोनों हाथ पकड़े रोए जा रही थी और कहने लगी, मुझे नहीं जाना उसके कमरे में, मुझे उससे बहुत डर लगता है। रागिनी उसे समझाने लगी, ऐसा वैसा कुछ नहीं होता, वह तुमसे मोहब्बत करता है, तुम्हें कुछ भी नहीं कहेगा। तो नियति रोकर बोली, आपको नहीं पता दीदी, उन्होंने मेरे साथ क्या कुछ किया है। रागिनी उसे इशारों इशारों में सब कुछ समझा रही थी। शादी के बंधन में पति पत्नी एक साथ होते हैं तो एक जिस्म और एक जान होते हैं। इसमें डरने या कमरे से भागने की कोई बात नहीं होती। फिर भी नियति अपनी जिद पर अड़ी रही। रोते हुए कहने लगी, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे नहीं करनी कोई शादी वादी, मुझे पापा के घर भिजवा दीजिए, मैं वहीं रह लूंगी। रागिनी ने कहा, देखो नियति, अब ये सब तो नहीं हो सकता ना। उस वक्त तो तुम्हें कोई ऐतराज नहीं था, तुमने खुद ही तो कहा था तुम्हें शादी करने से कोई ऐतराज नहीं है। नियति बोली, मुझे क्या पता था ये सब होता है शादी, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जाऊंगी कबीर के कमरे में। विहान भाई अपने कमरे के दरवाजे के पास हाथ बांधे खड़े रागिनी को घूरे जा रहे थे
और रागिनी बार बार नजरें चुराकर नियति से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। बड़ी मुश्किल से रागिनी उसे समझा बुझाकर कबीर के कमरे तक ले आई, लेकिन नियति कमरे के अंदर नहीं आ रही थी। वो बाहर सोफे पर बैठी अपनी उंगलियां मोड़े जा रही थी। वो इतनी घबराई हुई थी जैसे कमरे में आते ही उसकी जान निकल जाएगी। ये सारा नजारा कबीर कमरे के खुले दरवाजे से देख रहा था और अंदर ही अंदर मुस्कुरा रहा था। नियति चुपचाप कमरे में आई। कबीर से बात किए बिना उसने अलमारी खोली। उसने कमरे का दरवाजा तक बंद नहीं किया और कपड़े निकालकर वॉशरूम में चली गई। जब वो बाहर आई तो बिल्कुल सादगी में थी। उसने धीरे से अपना तकिया और चादर उठाई और बाहर जाने लगी। कबीर ने टोकते हुए कहा, तुम कहाँ जा रही हो? नियति ने डरते हुए कहा, मैं बाहर आंगन में सोऊंगी, मुझे आपके साथ नहीं सोना। कबीर ने कहा, मर्जी है तुम्हारी। अच्छा, ये लाइट बंद कर दो और दरवाजा बंद करके जाना। नियति जल्दी से मान गई और बाहर चली गई। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक ठाक ही चल रहा था। नियति कबीर से कुछ भी नहीं कहती थी और उसका ज्यादातर वक्त रागिनी या सासू माँ के साथ ही बीतता था। वह उनके साथ बैठी रहती, गप्पे मारती, हंसती रहती। लेकिन जैसे ही कबीर ऑफिस से आता, उसे देखकर नियति को जैसे सांप सूंघ जाता था। रागिनी ने किचन संभाल लिया था, इसलिए नीति किचन का कोई काम नहीं करती थी। बस सासू माँ के साथ बैठकर बातें करना और जोक सुनाना ही उसका काम था। ससुर जी भी उसकी कंपनी में बहुत खुश रहते थे। जब सब सो जाते तो वह आंगन के सोफे पर आराम से जाकर सो जाती और सुबह सुबह सबके उठने से पहले कबीर के कमरे में आकर तकिया फेंक देती, लेकिन कमरे के अंदर कदम नहीं रखती थी। इसी तरह पूरा महीना बीत गया। तब ससुर जी ने फैसला किया कि सबसे पहले हनीमून पर विहान और रागिनी जाएंगे। जब वो वापस आएंगे तो कबीर और नियति को भेज देंगे। विहान भाई और रागिनी तो बहुत खुश थे, लेकिन नियति बड़ी उदास हो गई। वह रागिनी से लिपटकर कहने लगी, दीदी आप अभी क्यों जा रही हैं? मुझे भी अपने साथ ले जाइए ना, मैं भी आप लोगों के साथ ही घूम कर आऊंगी। मुझे कबीर के साथ नहीं जाना। लेकिन रागिनी उसे समझाते हुए विहान भाई के साथ चली गई। अब नियति ने आंगन के बजाय विहान भाई के खाली कमरे में जाकर सोना शुरू कर दिया था। लेकिन अब कबीर के दिल में कुछ कुछ होने लगा था। शुरू में तो उसने गुस्से और जबरदस्ती की वजह से ये सब किया था, लेकिन अब उसका दिल चाहता था कि नियति उसके कमरे में आए, उससे बातें करे। कबीर के जज्बात उभर रहे थे जो उसे तंग करने लगे थे, लेकिन उसने नियति को इस कदर डरा दिया था कि वो उसे देखते ही दूर भागती थी। एक रात कबीर को नींद नहीं आ रही थी। उसने सोचा कि उसे नियति से अपने किए गए व्यवहार की माफी मांग लेनी चाहिए और उसे अपने कमरे में लाकर वह सारा प्यार देना चाहिए जिसकी वह हकदार थी। वह अपने कमरे से बाहर आया और विहान भाई के कमरे का लॉक घुमाया तो दरवाजा खुल गया। उसने हल्का सा दरवाजा खटखटाया, लेकिन अंदर बिल्कुल खामोशी थी। कबीर ने खिड़की को थोड़ा सा खोला। नियति बेखबर बेड पर सो रही थी। उसके बालों की लट हवा से उड़कर उसके चेहरे पर बिखरी हुई थी, जो उसके हुस्न में चार चांद लगा रही थी। कबीर ने सोचा कि बहुत हो चुका मेरा गुस्सा, अब मुझे भी विहान भाई की तरह अपनी शादीशुदा जिंदगी बितानी चाहिए। विहान भाई को गए हुए अभी 8 दिन हुए थे। 8 दिन के बाद उन्हें वापस आना था। कबीर चाहता था कि उससे पहले वह नियति से दोस्ती कर ले। उसने खिड़की के कांच को खटखटाया, नियति को आवाज दी। नियति ने अपनी आंखें खोली। कबीर को खिड़की के पास देकर वह आई और बोली, क्या है? कबीर ने कहा, क्या रोज रोज का तमाशा बना रखा तुमने? चलो अपने कमरे में जाओ। ये सुनकर नियति फिर से घबराने लगी और बोली, मुझे नहीं आना, मैं यहीं ठीक हूँ। कबीर ने कहा, नियति आई एम सॉरी, मैं तुम्हारे साथ अब कोई जबरदस्ती नहीं करूंगा, बस तुम कमरे में आ जाओ। लेकिन नियति ने ना में सिर हिला दिया। कबीर अपने कमरे में वापस आकर अपनी ही लगाई हुई आग में जलने लगा। अगले दिन खाने की टेबल पर जब सब बैठे थे तो नियति को भी बैठना पड़ा। कबीर जानबूझकर उसके बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गया था। कबीर ने उससे कहा, मेरी प्लेट में चावल डाल दो। नियति ने चावल डाल दिए। तभी कबीर ने अपना पैर नियति के पैर के ऊपर रख दिया। नियति इस अचानक हुए स्पर्श से बुरी तरह चीख पड़ी, जिसे टेबल पर बैठे सब लोग उनकी तरफ देखने लगे। नियति कबीर के पांव के नीचे से अपना पांव हटाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कबीर ने अपना पैर नहीं हटाया और गुस्से में दबाते हुए अपने पैर का अंगूठा उसके पांव से ऊपर की तरफ ले जाने लगा। नियति इतनी नर्वस हो गई, उसने खाना भी ठीक से नहीं खाया। रागिनी के जाने के बाद घर के काम का बोझ भी नियति पर आ गया था। वह सासू माँ से पूछ पूछ कर खाना बना लेती थी। एक रात जब सब आंगन में थे, नियति किचन में बर्तन धो रही थी।
कबीर चुपचाप किचन में आया और फ्रिज से पानी निकालकर पीने लगा। पानी पीने के बाद वह चुपके से नियति के बिल्कुल पीछे जाकर खड़ा हो गया और उसे पीछे से अपनी बाहों में भर लिया। नियति बुरी तरह से डरकर पीछे हटी तो कबीर ने उसका मुंह अपने हाथों से दबा दिया और बाहों में जकड़ लिया। नियति छटपटा रही थी, लेकिन कबीर ने उसके कंधे पर अपना सिर रख दिया और कहा, मुझसे इतना भागती क्यों हो? पति हूँ तुम्हारा, शराफत से आज कमरे में आ जाना। वैसे भी कल भाई और रागनी वापस आ रहे हैं, फिर तो तुम्हें मेरे साथ हनीमून पर भी जाना पड़ेगा। तब वहां क्या करोगी? अगर आज नहीं आई तो कल तो आना ही पड़ेगा ना। याद रखना, गिन गिन कर बदला लूंगा। कबीर की इस बात से नियति डरकर चिल्लाने लगी तो कबीर ने उसे छोड़ दिया। सासू माँ और ससुर जी दौड़कर किचन में आए और पूछा, क्या हुआ? नियति घबराकर बोली, कॉकरोच अभी स्लेब पर था, पता नहीं कहाँ गया। कबीर समझ गया कि उसने पीछा छुड़ाने के लिए सब झूठ बोल दिया है और वह गुस्से में अपने कमरे में चला गया। अगले दिन बिहान भाई और रागनी वापस आ गए। शादी को 1 महीना बीत चुका था, लेकिन नियति कबीर के काबू में नहीं आ रही थी। एक रात जब सब सो गए, नियति आंगन में तकिया रखकर लेट गई। तभी कबीर बाहर आया और उसकी कलाई पकड़कर बोला, शराफत से कमरे में चलो। नियति ने कहा, मुझे नहीं जाना, अगर आपने जबरदस्ती की तो मैं चिल्लाना शुरू कर दूंगी। कबीर ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया, जबरदस्ती उसे खींचकर अपने कमरे में ले आया। लाइट बंद कर दी। वह उसे बेड तक ले ही आया था कि अचानक बाहर से विहान भाई के जोर जोर से दरवाजा खटखटाने की आवाज आई। विहान भाई सासू माँ दरवाजा खटखटा रहे थे और चिल्ला रहे थे, माँ आकर देखिए, रागिनी की तबीयत बहुत खराब है। इस गड़बड़ाहट में कबीर को नियति को छोड़ना पड़ा। नियति तुरंत कमरे से बाहर भाग गई। रागिनी की उल्टियां रुक ही नहीं रही थी और वो बेहाल हो चुकी थी। सासू माँ ने नियति से कहा, जाओ जल्दी से नींबू पानी बनाकर लाओ। नियति नींबू पानी बना लाई। रागिनी को पिलाया गया और फिर तुरंत उसे डॉक्टर के पास ले जाया गया, जहां पता चला कि रागिनी प्रेग्नेंट है। डॉक्टर ने रागिनी को सख्त बेड रेस्ट की सलाह दी थी। घर में आने वाले नए मेहमान की खुशी थी। कबीर भी खुश था, वह चाचा बनने वाला है, लेकिन इस वजह से उनका हनीमून कैंसिल हो गया, क्योंकि रागिनी की तबीयत खराब रहने के कारण घर और रसोई के सारे काम की जिम्मेदारी नियति पर आ गई थी। रागिनी को कमरे में खाना देने से लेकर उसकी तीमारदारी तक सब नियति ही करती थी। वो पूरे दिन घर में घनचक्कर की तरह काम करती रहती थी। नियति की हालत देखकर अब कबीर को उस पर बहुत तरस आने लगा था कि इतनी कम उम्र में उस पर इतनी बड़ी जिम्मेदारी आ गई है। ऊपर से उसका व्यवहार भी नियति के साथ अच्छा नहीं था। कबीर को खुद पर अफसोस होने लगा। वो बेचारी काम करके थक जाती थी और फिर उसे सोफे पर सोना पड़ता था। एक दिन कबीर ने नियति से बड़े प्यार से कहा, देखो नियति, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, तुम्हें हाथ तक नहीं लगाऊंगा, लेकिन प्लीज तुम बेड पर आराम से सो जाया करो। नियति ने डरते हुए पूछा, लाइट तो बंद नहीं करोगे ना? कबीर ने कहा, नहीं करूँगा। उस दिन के बाद से कबीर किचन में नियति के काम में मदद करवाने लगा। एक दिन काम करते करते कबीर ने कहा, नियति तुम मुझसे दोस्ती करोगी? नियति ने साफ मना कर दिया, नहीं, मुझे आपसे दोस्ती नहीं करनी। आप अच्छे इंसान नहीं। कबीर ने पूछा, क्यों? मैं क्यों अच्छा इंसान नहीं हूँ? अब तो मैं तुम्हारी मदद भी करता हूँ। नियति बोली, मदद तो करते हैं, लेकिन फिर भी मुझे आपसे डर लगता है। उस दिन जो आपने मेरे साथ किया था, मेरा तो सांस ही रुक गया था। कबीर ने हाथ जोड़कर कहा, अब तुम्हें मुझसे डर नहीं लगेगा। मैं तुम्हारा दोस्त बन जाऊंगा और जब तक तुम चाहोगी मैं तुम्हारे करीब भी नहीं आऊंगा। नियति ने कबीर की आंखों में सच्चाई देखी। वह मान गई। अब नियति कबीर से बातें करने लगी। दोनों के बीच हंसी मजाक और मौज मस्ती भी होने लगी। रात को जब नियति सारे काम से फ्री होती तो कबीर उसे मोटरसाइकिल पर बाहर ले जाता और आइसक्रीम खिलाकर लाता। कबीर अब दिल से मान चुका था कि अनजाने में वह नियति के साथ बहुत गलत कर बैठा था। देखते ही देखते 9 महीने का समय बीत गया। एक रात रागिनी को बहुत तेज प्रसव पीड़ा उठी। सासू माँ की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए कबीर और नियति ही विहान भाई के साथ रागिनी को लेकर अस्पताल भागे। कबीर और नियति बाहर बैठे बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि लड़का होगा या लड़की। लेकिन तभी डॉक्टर ने बाहर आकर एक ऐसी खबर सुनाई जिसने सबके पैरों तले से जमीन खिसका दी। डॉक्टर ने कहा, मिस्टर विहान, आपके घर बेटा हुआ, लेकिन बेहद अफसोस कि हम आपकी पत्नी रागिनी को नहीं बचा सके। अचानक उनका बीपी बहुत ज्यादा शॉर्ट कर गया था।
और सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि हमें संभलने का मौका ही नहीं मिला। ये सुना था कि विहान भाई बिल्कुल बेसुध हो गए, जैसे सांस लेना ही भूल गए हों। और यही हाल नियति का था। वह डॉक्टर के आगे हाथ जोड़कर रोने लगी कि ऐसा कैसे हो सकता है, वह तो बिल्कुल ठीक थी। पूरे परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था। कबीर एक तरफ विहान भाई को संभाल रहा था तो दूसरी तरफ नियति को, लेकिन दोनों ही बेकाबू थे। जब ये खबर हमारे माता पिता को मिली तो वो भी रोते बिलखते अस्पताल पहुंचे। बच्चा नर्स के पास था, सासू माँ आई। नियति उनके गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। जब ये खबर रागनी और नियति के मायके पहुंची तो वहां भी मातम सा छा गया। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता गया, लेकिन हमारे घर की खुशियां जैसे हमेशा के लिए खत्म हो चुकी थी। उस मासूम बच्चे चिंटू को नियति ने संभाल लिया। वो बिल्कुल चुप चुप सी रहने लगी थी। उसका सारा बचपन, हंसना बोलना जैसे एक ही पल में खत्म हो गया था। विहान भाई भी गुमसुम रहने लगे थे। उनसे बात करो तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते थे। करीब 2 महीने बीत गए। नियति अब अपनी उम्र से काफी बड़ी और समझदार लगने लगी थी। रात को जब वो थक हार कर बेड पर बैठती तो चिंटू रोने लगता और वह उसे चुप कराने में लग जाती। कबीर को उस पर बहुत तरस आता। वो कहता, नियति चिंटू को मुझे दे दो, तुम थोड़ी देर आराम कर लो, तुम्हारी आंखें नींद से भरी हुई है। लेकिन नियति कहती, नहीं, चिंटू आपके पास चुप नहीं होगा, ये मेरे पास ही रहता है। इसी तरह 1 साल का वक्त बीत गया। कबीर अब नियति के प्यार में पूरी तरह डूब चुका था और उसके करीब आने के लिए तरसता रहता था, लेकिन नियति को चिंटू और घर के कामों से फुर्सत नहीं मिलती थी। उसी बीच नियति के मायके में एक और भयानक मुसीबत आन पड़ी। मेरी शादी जिससे हुई थी, यानी नियति के बड़े बहनोई की एक भीषण कार हादसे में मौत हो गई। मैं अंजलि, मैंने अपने 2 छोटे बच्चों के साथ पूरी अकेली हो गई और मेरे ससुराल वालों ने मेरा और बच्चों का खर्च उठाने से साफ मना करके मुझे मेरे मायके भेज दिया। 1 ही साल के भीतर हमारे परिवार ने 2 जवान मौतें देखी थी, जो किसी के लिए भी बर्दाश्त करना नामुमकिन था। ऐसे विकट समय में हमारे दोनों परिवार एक साथ इकट्ठे हुए। कबीर ने ही ये रास्ता दिखाया। विहान भाई की शादी मुझसे, यानी रागनी की विधवा बहन अंजलि से करवा दी जाए। कबीर के इस नेक मशवरे को सबने मान लिया। विहान भाई ने मेरे दोनों बच्चों को अपना नाम और पिता का साया दिया। मैं इस घर में बड़ी बहू बनकर आ गई। मेरे आने से नियति के ऊपर से घर की जिम्मेदारी का बोझ बहुत कम हो गया। कबीर के इस महान त्याग को देखकर नियति के दिल में कबीर के लिए बेपनाह मोहब्बत और इज्जत जाग गई। अब नियति कबीर के जज्बातों को समझने लगी थी, खुद उसके करीब आने लगी थी। एक दिन उन दोनों का पूर्ण मिलन हुआ और वे 2 जिस्म एक जान हो गए। शादी के 8 महीने के बाद ही नियति प्रेग्नेंट हो गई। मैं भी विहान भाई के साथ घर में बहुत खुश थी। उन्होंने मुझे और मेरे बच्चों को बहुत सम्मान दिया। चिंटू भी हमारे साथ बड़ा हो रहा था। हमारा हंसता खेलता परिवार फिर से मुस्कुरा उठा था। 9 महीने के बाद नियति ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया, जिसे कबीर की खुशियों में 4 चांद लग गए। आज नियति उन पुरानी बातों को याद करके बहुत मुस्कुराती है और कहती है, उस वक्त मेरे अंदर बहुत नादानी थी। अब तो वह जब भी करीब आती है तो कबीर की प्यास और बढ़ जाती है। हर दिन ऐसा लगता है जैसे वह अभी अभी जवानी की दहलीज पर पहुंची हो। वह कबीर में इस तरह समा जाती है, सारी रात भी उसके साथ प्यार करो तो कम पड़ जाए। उसकी अदाएं कबीर को पागल कर देती है और उसका आज भी पहली रात की तरह शर्माना कबीर के दिल में गुदगुदी पैदा कर देता है। कबीर अपनी शादीशुदा जिंदगी से आज बेहद खुश है, हालांकि वह अपने पुराने व्यवहार को सोचकर आज भी शर्मिंदा होता है। मैं भी विहान जी के साथ इस घर में रानी बनकर रहती हूँ। भगवान की लिखी इस अनोखी किस्मत पर हैरान होती हूँ। जहाँ मैं 2 बहनों के एक घर में आने से नाराज थी, वहीं आज हालात ने हम तीनों बहनों को अंश इसी एक आंगन में समेट दिया और भगवान ने हमारे नसीब में जो लिखा वही सबसे बेहतरीन साबित हुआ। और अब जाते जाते बस दिल से एक छोटी सी गुजारिश है, आप जहाँ कहीं से भी मेरी वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट में अपने शहर और राज्य का नाम जरूर लिखिए। आपके कमेंट मेरे लिए किसी अनमोल तोहफे से कम नहीं होते और जो लोग अपना कीमती समय देकर मेरी कहानियों को देखते हैं, लाइक और शेयर करते हैं, उन सबका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। अगर आज की कहानी ने आपके दिल को छुआ हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक जरूर पहुँचाएं और हमारे इस छोटे से परिवार का हिस्सा बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपका हर सब्सक्राइब मेरे लिए आपका प्यार और भरोसा है। फिर मिलेंगे एक नई भावनाओं से भरी कहानी के साथ। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए।